एक दिन में 2 दफ़ा ज़लज़ले आए हैं, आप खुद देख लें। जब ये ज़लज़ले आए, अस्तगफिरुल्लाह, तो मेरे दिमाग में फ़ौरन प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम की जो सेइंग है, हदीस है, मेरे दिमाग में आई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि क़यामत तब तक ना आएगी जब तक ज़लज़लों के आने में या ज़लज़लों में कसरत ना हो जाए। तो अब अभी साल शुरू हुआ है, ये आप देख लें, अभी साल को कुछ शुरू हुए 3 से 4 दिन हुए हैं और एक दिन में मुसलसल 2 ज़लज़ले। यही वक्त है, वी हैव अ टाइम, हमारे पास टाइम है। अल्लाह ताला की तरफ हम रुजू करें, अल्लाह ताला की तरफ जाएं, वापस अल्लाह ताला से माफ़ी मांगें, इस्तगफार करें ज़्यादा से ज़्यादा। ये अलार्म होता है हमारे लिए कि अल्लाह ताला हमसे नाराज़ है।